गोल्डन रिट्रीवर वर्सेस पाकिस्तानी बुली। पूरी वीडियो देखने के लिए वीडियो के एंड तक बने रहें। गोल्डन रिट्रीवर का ओरिजिन यूके से है, पाकिस्तानी बुली का ओरिजिन इंडिया से है। गोल्डन रिट्रीवर की स्पीड 40 से 48 किलोमीटर पर आवर होती है। पाकिस्तानी बुली की स्पीड 20 से 35 किलोमीटर पर आवर होती है। गोल्डन रिट्रीवर का वेट 25 से 34 kg तक होता है। पाकिस्तानी बुली का वेट 60 से 90 kg तक होता है। गोल्डन रिट्रीवर की हाइट 51 से 61 सेंटीमीटर तक होती है। पाकिस्तानी बुली की हाइट 75 से 86 सेंटीमीटर तक होती है। गोल्डन रिट्रीवर का लाइफ स्पैन 10 से 12 साल तक का होता है। पाकिस्तानी बुली का लाइफ स्पैन 6 से 12 साल तक का होता है। गोल्डन रिट्रीवर का बाइट फोर्स 220 psi है। पाकिस्तानी बुली का बाइट फोर्स 238 psi है। गोल्डन रिट्रीवर के कलर्स डार्क गोल्डन, लाइट गोल्डन, क्रीम गोल्डन। पाकिस्तानी बुली के कलर्स ब्लैक, रेड, ब्रिंडल, व्हाइट फॉन। आपको ये इन्फॉर्मेशन कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं।